नमस्ते। क्या आपके बच्चे को खांसी कंटिन्यूसली चलती जा रही है? इलाज करा लिया, डॉक्टर्स को दिखा लिया, टेस्ट करा लिए, फिर भी वो खांसी नहीं जाती है ना? मेनी टाइम्स इट हैपेंस। खांसी मेनी टाइम्स रात को ज़्यादा होती है या अर्ली मॉर्निंग ज़्यादा होती है। इज इट समथिंग लाइक दैट? अदरवाइज बच्चा ठीक ठाक है, खेल रहा है, हिज ग्रोथ इज फाइन, हाइट वेट गेन इज फाइन। सो दिस इज समथिंग, इट कुड बी समथिंग लाइक एन अपर एयरवे कॉफ सिंड्रोम। अपर एयरवे कॉफ सिंड्रोम मीन्स के अपर एयरवेज में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम है जिसकी वजह से ये खांसी नहीं जा रही। फॉर एग्जाम्पल allergies, allergic rhinitis, sinusitis, adenoids बढ़े हुए and so many other things। तो अगर वो बच्चा ठीक है, एक्टिव है, मगर खांसी चलती जा रही है, you must consult your pediatric pulmonologist and get to the bottom of the problem rather than just ignoring it and saying कि चलता है। So take care and reach out. Thank you.